रोटी खाना है कि नहीं? खाना है कि नहीं? रोटी कौन कौन है खाएगा? तू? मम्मी कौन है तू? कौन है तू? कौन है तो? मिट्टू। तुम्हारा सबका बाप बोल दो। मिट्टू। तुम्हारा बाप कौन है बोल तू? दो। कौन है तू? इधर चला। नहीं खातो। ये मेरी खानी करूँगी मामा शायरी नहीं। कौन है तू? चल देख बस। वेंदे रखते। ये तो भाभी तो ना दे। ओ मम्मी। अब जो